व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल। तो लास्ट टाइम पे हम लोगों ने एप्पल आईपैड का अनबॉक्सिंग किया था। अब इसके साथ के एक्सेसरीज़ भी मैं लेके आ गया हूँ और वो एक्सेसरीज़ कौन कौन सी हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ और उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, मज़ा तभी आएगा। इस बार मैं लेके आया हूँ एप्पल आईपैड के साथ में मैजिक कीबोर्ड, जिसकी स्पेशलिटी है इसका माउस पैड, जो कि बहुत ही स्पेशल है। इसकी प्राइसिंग भी बताऊँगा, इसको अनबॉक्स भी करने वाला हूँ, और साथ में एप्पल पेंसिल। तो चलो इसको फटाफट से अनबॉक्स करते हैं ताकि आप लोगों को इन एक्सेसरीज़ के बारे में और पता लग सके। ये स्पेशली डिज़ाइन की गई हैं एप्पल आईपैड प्रो के लिए। तो चलो फटाफट से अनबॉक्स करते हैं, लेट्स स्टार्ट। तो चलो फटाफट से मैजिक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करते हैं। बहुत ही खास है ये और मुझे तो बहुत इम्प्रेसिव लगा ये, तो इसीलिए मैंने इसको परचेज़ किया। फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं, इंतज़ार नहीं हो रहा है। ओके, दैट्स रियली अमेजिंग। ओके, ऐसे ही खुलेगा जैसा कि पैड खुल रहा था। ओह माय गॉड, 1 2 3 4। ओह ओके, सो फाइनली लुक एट इट, दिस इज़ मैजिक कीबोर्ड। क्या खास है इसमें ज़रा हम देखें। दिस इज़ द पैकिंग और उसके साथ और कुछ मैनुअल वगैरह तो दिख नहीं रहा है। ओके यस, सो ओह माय गॉड, लुक एट इट। काफ़ी हैवी है ये, अगर हम देखें तो ये आईपैड से ज़्यादा हैवी है, बट होना भी चाहिए। इसके पीछे का रीज़न क्या है, कम्प्लीटली मैग्नेट है ये। और क्या खास है इसमें वो आपको बताने वाला हूँ। ये तो कुछ भी नहीं है। ओके, सो दिस इज़ दी मैजिक कीबोर्ड। बहुत ही क्लासी है। इसकी खास बात देखिए, आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। ये इसकी कीज़ हैं और साथ में माउस पैड भी है। ये बहुत स्पेशल है। इसकी प्राइसिंग मैं बताता हूँ, लेकिन उससे पहले इसको लगा के देखते हैं। इसकी खास बात ये है कि ये कम्प्लीटली मैग्नेट है और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जैसे ही हम इसको इस पर लगाते हैं, लगा के दिखाता हूँ आपको, तो ये ऑटोमेटिकली आपको, मतलब सबसे खास बात एप्पल के इस प्रोडक्ट की ये है कि ये आईपैड है, ये उसका मैजिक कीबोर्ड है, आपको कोई वायर लगाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है। तो जैसे आप इसे टच करेंगे ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। मतलब अब आप इस की पैड को वायर से लगाने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली इसके ऊपर काम करेगा। ये बहुत ही स्पेशल चीज़ जो मुझे लगी वो ये है। तो माउस और ये कीज़ दोनों काम करेंगी। और ये देखिए कितना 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 स्लीक है। लुक एट इट। लास्ट में पीछे से आपको दिखाता हूँ, लुक एट इट। सो कितना स्लीक है ये, ओह माय गॉड। ओके, सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। मेरा फेस डिटेक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा, ज़रा हम देखते हैं। ओके, इसको ओपन कर लिया, येस, एंड नाउ इट इज़ वर्किंग। या लुक एट इट। मुझे कुछ कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मैं सीधे इसको यूज़ कर सकता हूँ। यही इसकी खास बात है। चलो मैं कुछ ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे जीमेल को ओपन किया, ठीक है। सो या इसका, हाँ ये हो गया, लुक एट इट। सो कुछ वायर लगाने की ज़रूरत नहीं है और ऑटोमेटिकली ओपन होता है। सबसे खास बात यही है। ओके, अमेजिंग। सो दिस इज़ मैजिक कीबोर्ड और बहुत ही क्लासी लग रहा है ये। इसको बंद करते हैं हम और अब हम स्टाइलस देखते हैं, लेकिन उससे पहले इसको मैं आपको क्लोज़ करके भी दिखा देता हूँ। ये इस तरह से बंद हो जाता है। ओह माय गॉड, दिस इज़ सो सुपर सेक्सी, है ना। सो ये मेरा पूरा पैड तैयार हो गया है। ये मैजिक की पैड जो है बेसिकली पूरी तरह से सेफ गार्ड की तरह काम करता है इस आईपैड के लिए। चलिए, सो अब हम चलते हैं फटाफट से पेंसिल, एप्पल पेंसिल को भी अनबॉक्स कर लेते हैं। चलिए, ओके, आर वी रेडी? ओके, सो फटाफट से इस पेंसिल को भी अनबॉक्स कर लेते हैं। 1 2 3। ओके, एप्पल पेंसिल। सो चलो फटाफट से इसको खोलते हैं। ओके, यस, ओके, ये मैनुअल एंड दिस वन इज़ द पेंसिल। ओके, इसकी खास बात क्या है मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली ये पेंसिल कुछ खास इसलिए है, पहले इसको खोल लेते हैं। तो जिनसे मैं लेके आया था उन्होंने मुझे ये बताया कि आपको खोलने की वैसे ज़रूरत है नहीं, इसको आप जैसे ही कनेक्ट करोगे, दिखाता हूँ मैं आपको, लुक एट इट। सो जैसे ही आप इसको कनेक्ट करोगे, आपको सिर्फ क्या करना है, आपको इस पेंसिल को ऊपर लगाना है इस तरह से। जैसे ही आप इसे लगाएंगे पेंसिल ऑटोमेटिकली चार्ज होने लगेगी और सेटिंग अपने आप हो जाएगी। तो आपको कुछ नहीं करना है इसमें। सो दिस इज़ द ओवरऑल सेट, मैजिक कीपैड एंड आईपैड, पेंसिल एंड दिस वन। सो ये कंप्लीट सेट है। आपको ये कैसा लगा चैट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और अरमानों के और सपनों की उड़ानों को भरते रहो। ऐसे ही एक दिन आपके पास भी ये सब चीज़ें होंगी। स्टे कनेक्टेड, स्टे मोटिवेटेड।